Bismillahirrahmanirrahim. Class 9. Now we are going to study chemistry. Chapter number 3. The name of this chapter is periodic table and periodicity of properties. Today we will learn or discuss exercise short question and then exercise long question. Exercise short question. Number 1, short question is, why are noble gases not reactive? We have discussed in detail, noble gases are not reactive because they have 2 or 8 electrons in their valence shell. They follow octet and doctet rule. Then it means noble gases have their valence shell completely filled. Their atom do not have vacant space for the valence electron. It's an obvious fact, jab kisi ke valence electrons ki usme कोई कमी होगी और वैलेंस शेल कंप्लीटली फिल नहीं होगा तभी वो रिएक्टिविटी की तरह मूव करेगा एलिमेंट. सो द नोबल गैसेस डू नॉट गेन और लूज और शेयर इलेक्ट्रॉन, दे आर नॉन रिएक्टिव. क्लियर? इसी तरह आप पॉइंट टू पॉइंट इसका आंसर देंगे. अनदर शॉर्ट क्वेश्चन फ्रॉम द एक्सरसाइज इज, व्हाई सीशियम एटॉमिक नंबर 55 रिक्वायर लिटिल एनर्जी टू रिलीज इट्स 1 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट इन एन आउटर मोस्ट शेल. ठीक है, इसका भी तो रीजन क्या है. सीशियम require little energy to release outer most electron because cesium का size बहुत बड़ा होता है. It has bigger size, shelling effect उसमें ज़्यादा होता है, काफ़ी number of shells आ जाते हैं, that's why इसकी ionization energy भी low होती है. So it is very easy to remove its outermost electron because उस पर valence electron पे उसका जो nuclear charge होता है वो बहुत weak हो जाता है. Here we have structure. आप यहाँ देखें cesium के कितने सारे shells हैं and then the last electron present. So easily with a little energy हम लोग इसको remove करवा सकते हैं और इसकी जो है ना positive sign के इसके ऊपर introduction हो सकता है. So आपको ये structure बनाने के लिए तो मेरी ज़रूरत नहीं है, but आपने इसी तरह reasoning के साथ इस answer को justify करना है. Clear? Now we have another question. How is periodicity of properties depend upon number of proton in an atom? बेटा इसका आंसर आपने इस तरह देना है. Significance आपके पास आज एटॉमिक नंबर क्या है इसका. बेटा एलिमेंट्स मोटर प्रोटोल में आपको पता है किसके बेसिस पे अरेंज किए गए हैं, इलेक्ट्रॉनिक नंबर के बेसिस पे. और इलेक्ट्रॉनिक नंबर जो है वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे भी बेस करती है और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एटॉमिक नंबर पे बेस करती है. और एटॉमिक नंबर इज इक्वल टू नंबर ऑफ प्रोटॉन. सो द अरेंजमेंट ऑफ एलिमेंट अकॉर्डिंग टू इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर शोज द पीरियोडिसिटी रिपीटेशन ऑफ प्रॉपर्टीज आफ्टर रेगुलर इंटरवल. सो electronic configuration of the element that led to the periodicity in their property. That's why unki property mein hum is cheez ko observe karte hain ki periodicity of properties depend karti hai number of proton pe because sare ke sare arrangement number of atomic number pe hai which is equal to number of proton. Clear? Question number 4. Why shielding effect of electron make cation formation easy? अभी हमने डिस्कस किया शील्डिंग इफेक्ट की टाइम फॉर्मेशन इजी क्यों कर देते हैं. बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस इलेक्ट्रॉन बिटवीन द न्यूक्लियस एंड द आउटर मोस्ट शेल, रिडक्शन ऑफ न्यूक्लियर चार्ज हो जाती है आउटर मोस्ट शेल पे. दैट्स व्हाई अट्रैक्शन टुवर्ड्स द न्यूक्लियस इज पार्शियली रिड्यूस्ड बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ इनर इलेक्ट्रॉन. इसी वजह से न्यूक्लियस चार्ज जो है वो लेस एक्सपीरियंस किया जाता है आउटर मोस्ट शेल में. सो वी कैन पुल इलेक्ट्रॉन इजिली अवे फ्रॉम एन एटम एंड फॉर्म केटायन. Clear? Now we have another short question, that is, what is the difference between Mendeleev's periodic law and modern periodic law? आपको अच्छे से पता है Mendeleev and modern periodic law में क्या difference है. आप लोग column बना के इसका answer देंगे. Properties of an element are periodic function of their atomic masses. This is Mendeleev's periodic law. And modern में it is amended as atomic number. Clear? Now another short question is, what do you mean by group and period in a periodic table? आप उसी तरह column draw करेंगे और उसमें अपने answer को justify करेंगे. The vertical column in periodic table is called group. And periodic table consists of 18 group, whereas horizontal rows are known as period in a periodic table. So periodic table consists of 7 periods. Clear? Another short question, why and how are element arranged in 4 period? आपको अच्छे से पता है element arranged in 4 period because they all are having 4 electronic shell and
arrange increasing arrange as increasing atomic number from left to right. Clear? Question number 8. Why the size of atom does not decrease regularly in a period? Atomic number increase karta hai across a period, so the number of electrons also go on increase in the same shell. Due to the repulsion of these electrons, the size of atom does not decrease regularly. कहीं ना कहीं इन पे रिपल्शन आ जाती है तो डिस्ट्रक्शन आते हैं रेगुलरली डिक्रीजिंग होने में. क्लियर? क्वेश्चन नंबर 9. गिव द ट्रेंड ऑफ आयनाइजेशन इन अ पीरियड. इफ वी मूव फ्रॉम लेफ्ट टू राइट इन अ पीरियड द वैल्यू ऑफ आयनाइजेशन इंक्रीजेस. रीजन, इट इज बिकॉज साइज ऑफ एटम रिड्यूस एंड वैलेंस शेल आर हेल्ड स्ट्रॉन्गर बाय इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एंड एलिमेंट्स फ्रॉम लेफ्ट टू राइट इन अ पीरियोडिक टेबल have low ionization energy as compared to the right side because of increase in nucleus charge. Clear? Now we are going to discuss exercise long question. Beta is chapter ki lecture notes from logon ne detailed discussion kiya har kisi ki. Aap log lecture notes se help lenge, book se help lenge aur apne in questions ko bahut acche tarike se with heading justify karenge. Question number 1. Explain contribution of Mendeley for the arrangement of element in a periodic table. हम लोगों ने अपने first lectures में discuss किया था Mendeleev की जितनी भी efforts थी, 63 element के basis पे उसने किया, atomic mass के basis पे उसने arrangement start की, first point की term periodic table की. आपने ये सारा यहाँ पे discuss करना है, then आपने इसके demerits पे यहाँ पे discuss करने हैं. Clear? आपको first और second lecture में इसके detail notes मिलेंगे, वहाँ पे bullets में, उसी तरीके से आप यहाँ पे इसको adding के साथ attempt करें. Question number 2. Show why in a period the size of atom decrease if we move from left to right. हमने period में detail discussion की है, तो आपने अच्छे से देखना है. आपने ये देखना है कि size क्यों decrease करता है atom का, ठीक है? Atomic area में इसकी detail reason है with diagram and with the example of period. Describe the trends of electronegativity in period and in group. Electronegativity हमने अपने इसी week के जब लेक्चर में डिस्कस की है, वहाँ पे डिटेल आपके पास इसकी डेफिनेशन, इसके ट्रेंड पीरियड में, ग्रुप में डिस्क्रिप्शन दी गई है विद एग्जांपल डायग्राम एंड विद पीरियड एंड ग्रुप. वहाँ से आप कंप्लीट आंसर इसी तरह लिखेंगे विद हेडिंग्स. बुक में भी मौजूद है, बट यू मस्ट हैव टू राइट इट विद हेडिंग्स, ठीक है? लेक्चर नोट से आपको हेल्प मिलेगी, वहाँ से जाके इसका कॉन्सेप्ट क्या करें. Discuss the important features of modern periodic table. अब modern periodic table के आपने important features बताने हैं, ठीक है? With the help of headings. Lectures में आपके पास significant feature बताया गया है as atomic number, then group discussion, then detail आपके पास आ जाते हैं period discussion, ठीक है? यहाँ पे अब आपसे फीचर्स पूछे गए हैं स्पेसिफिकली, ठीक है? अगर तो आपको कहते हैं कि डिटेल आप डिस्कस करें पीरियोडिक टेबल इन डिटेल, तो आप फर्स्ट ऑफ ऑल इन सब चीज़ों को बताएंगे. लेकिन अगर उन्होंने स्पेसिफिक फीचर्स पूछे तो जो आपके पास 7 फीचर हैं, ठीक है, जो हमने यहाँ पे डिस्कस भी किए थे अपने लेक्चर्स में, जिसमें आपके पास 7 इंपॉर्टेंट फीचर्स बताए गए हैं पीरियडिक टेबल के, वो डिस्कस करेंगे आप विद बुलेट पॉइंट्स. क्लियर? क्वेश्चन नंबर 5. व्हाट डू यू मीन बाय ब्लॉक्स इन अ पीरियडिक टेबल एंड व्हाई एलिमेंट वर प्लेस इन ब्लॉक्स. आपने ब्लॉक एलिमेंट की डेफिनेशन बतानी है पहले, देन यू विल हैव टू डिस्कस एस ब्लॉक, बी ब्लॉक, डी ब्लॉक एंड एफ ब्लॉक एलिमेंट, और फिर उसकी रीजन भी आप साथ साथ बताएंगे कि किस बेसिस पे आपने इनको ब्लॉक में डिस्ट्रीब्यूट किया है, ठीक है? एंड देन आप उसकी डायग्राम से जस्टिफाई भी कर सकते हैं, लेक्चर में डिटेल डिस्क्रिप्शन मौजूद है. क्वेश्चन नंबर 6. डिस्कस इन डिटेल पीरियड इन अ पीरियोडिक टेबल. पीरियड डिटेल डिस्कशन किया, आप टेबल को यूज करते हुए अपने इस आंसर को जो है वो यहाँ पे जस्टिफाई कर सकते हैं. इसके अलावा आप हेडिंग्स के साथ शॉर्ट पीरियड, लॉन्ग पीरियड, वेरी लॉन्ग पीरियड, नॉर्मल पीरियड, इन सबको डिस्कस करें, ठीक है? जिस तरह हमने लेक्चर में भी डिस्कस किया था, वहाँ से जाके भी आप हेल्प ले सकते हैं फॉर हेडिंग्स, और बुक में भी डिटेल रहता मौजूद है. क्वेश्चन नंबर 7. व्हाई एंड हाउ एलिमेंट आर अरेंज इन पीरियोडिक टेबल. ठीक है, आपको अच्छे से पता है इसका आंसर भी, डिटेल डिस्क्रिप्शन जाएगी इसमें, ठीक है? आपने बताना है कि एटॉमिक नंबर के बेसिस पे है, देन आपने उसकी डिटेल डिस्कशन करनी है, केमिकल प्रॉपर्टी, फिजिकल प्रॉपर्टी किन बेसिस पे चेंज होती है, नहीं चेंज होती है, ठीक है? पीरियड ग्रुप की डिटेल डिस्कशन आप सारी करेंगे. क्लियर? व्हाई व्हाट इज आयनाइजेशन एनर्जी, डिस्क्राइब द ट्रेंड इन अ पीरियोडिक टेबल. सिंपल, प्रीवियस हमने डिस्कस किया, आपने इसको आयनाइजेशन एनर्जी की डेफिनेशन, उसकी फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी एक्सप्लेन करनी है,
देन आपने ट्रेंड्स बताने हैं, पीरियड और ग्रुप दोनों में हेडिंग्स मौजूद हैं आपके पास लेक्चर में, वहां से जाके आप हेल्प लें। डिफाइन इलेक्ट्रॉन अफिनिटी बाय इट इज इंक्रीज इन अ पीरियड एंड डिक्रीज इन अ ग्रुप इन अ पीरियोडिक टेबल। सेम फॉर दिस एज क्वेश्चन नंबर 8। जस्टिफाई द स्टेटमेंट, बिगर साइज आइटम हैव मोर शेडिंग इफेक्ट दस लो आयनाइजेशन एनर्जी। ये भी हमने डिटेल डिस्कस किया था कि जैसे जैसे एटॉमिक साइज आपका इंक्रीज होता जाता है उसकी आयनाइजेशन एनर्जी डिक्रीज होती जाती है बिकॉज ऑफ एडिंग शेल। आप कंप्लीट इसी तरह रीजंस के साथ इस आंसर को भी जस्टिफाई करेंगे। क्लियर? अच्छे तरीके से एक्सरसाइज को भी रेडी कीजिएगा बिकॉज एक्सरसाइज आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर बोर्ड एग्जामिनेशन। क्लियर?